अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, मैं हूं उस्मान, आप देख रहे हैं न्यूज़ पॉइंट। दोस्तों आज हम यहां पर अकबराबाद मंडी में मौजूद हैं, तो आप यहां पर देख सकते हैं कि बकरे आ चुके हैं। और अभी वैसे तो बकरे यहां पर इतने ज़्यादा मकदार में नहीं आए, तो जितने भी अभी यहां पर बकरे मौजूद हैं हम आपको इसके रेट से अपडेट करते हैं। और अभी हम यहाँ पर व्यापारी भाई के पास चलते हैं और उनसे वन बाई वन यहाँ पर बकरों ये पेडू बकरों का रेट लेते हैं कि वो यहाँ पर इनकी क्या डिमांड कर रहे हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। की नाम है चाचा तुम्हारा? भाई जी हम यार ਕਿਹੜੇ ਲਾਕੇ ਤੋਂ ਆਇਓ ਤੁਸੀਂ? ਸਰਗੋ ਦੇ ਤੋਂ। ਅੱਛਾ, ਤੇ ਕਿਹੜੀ ਨਸਲ ਦੇ ਲੈ ਕੇ ਆਇਓ? ਪੇਡੂ ਕਜਲੇ ਨੂੰ ਲਾ ਲਓ। ਕਜਲੇ ਦੇ ਤੇ ਇਹਦਾ ਕੀ ਡਿਮਾਂਡ ਕਰਦੇ ਪਏ ਤੁਸੀਂ? ਡਿਮਾਂਡ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਹੈ 40,000 45,000। ਤੇ ਆਹੀ ਜਾਨੂੰ ਆਹੀ ਜਿਹੜਾ ਦੋਂਦਾ ਦੇ ਮੂੰਹ ਤੋਂ ਦੋਂਦੇ ਨੇ, ਤੇ ਇਹਦਾ ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਕੋ ਮੰਗਦੇ ਹੋ? ਅਸੀਂ ਇਹਦਾ 40,000 ਮੰਗ ਰਹੇ ਹਾਂ। 40,000 ਤੇ ਨੂੰ ਕਿੰਨੇ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਣਾ ਇਹਨੂੰ ਫਾਈਨਲ? ਕਿੰਨੇ ਤੇ ਵੇਚਣਾ? ਦੋ ਕਮ ਤਰੇ ਕਮ 40 ਤੇ ਦੇ ਦੇਣਾ। ਆਹੀ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ 37 ਦਾ ਕਿਹਦਾ ਤੁਸੀਂ ਫਾਈਨਲ ਦਵੋਗੇ? ਫਾਈਨਲ ਦੇਵਾਂਗੇ। ਤੇ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜਾ ਅਗਲਾ ਇਹਦਾ ਕੀ ਲਵਾਉਂਦੇ ਹੋ? ਉਹਦਾ 45 ਹੈ। ਇਹਦਾ 45? ਜੀ। ਇਹਦੇ ਜਦੋਂ ਦੇ ਚ ਫਰਕ ਕੀ ਹੈ? ਇਹ ਵਜ਼ਨ ਦਾ ਫਰਕ ਹੈ। ਇਹ ਕਿੰਨੇ ਕਿਲੋ ਦਾ ਹੋਵੇ? ਇਹ ਹੈ ਤਕਰੀਬਨ ਕੋਈ 60-65 ਕਿਲੋ ਦਾ। 60-65 ਕਿਲੋ ਦਾ ਜ਼ਿੰਦਾ ਜਾਂ ਗੋਸ਼ਤ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ? ਨਹੀਂ, ਜ਼ਿੰਦਾ ਤਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ ਨਾ। ਜ਼ਿੰਦਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ। ਗੋਸ਼ਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਤਕਰੀਬਨ ਮਾਣੇ ਗੋਸ਼ਤ ਹੈ। ਮਾਣੇ ਕੋ ਗੋਸ਼ਤ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਪਰਲੇ ਤੇ ਕਿੰਨਾ ਗੋਸ਼ਤ ਹੋਣਾ ਇਹਦੇ ਚ? ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ 1.5 ਮਾਣ ਹੋਣਾ। ਇਹਦੇ 1.5 ਮਾਣ ਜੀ ਕਾਤਰ ਲੈ ਲੈਣਾ ਵਜ਼ਨ ਨਾਲ ਲੈ ਲੈਣ ਬਹੁਤ। ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨੇ ਚ ਫਾਈਨਲ ਵੇਚੋਗੇ? ਉਹ ਫਾਈਨਲ ਉਹ 2.40 ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੱਲਣਾ। 2.40 ਨੂੰ ਵੀ ਵੇਚਣਾ ਇਹਨੂੰ, 3.40 ਨੂੰ, 2.40 ਜੀ। ਸਹੀ। ਤੇ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਸਭ ਤੋਂ ਸਸਤਾ ਕਿਹੜਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ? नुकसान कर दे ਸਹੀ। ਥੱਲੇ ਨੁਕਸਾਨ ਹੈ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੇ ਭੱਲੇ ਦੇ ਨੇ? ਜੀ, ਘਰ ਦੇ ਭੱਲੇ ਹਨ ਸਾਡੇ। ਸਹੀ। ਤੇ ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕੀ ਜਿਹੜਾ ਸਭ ਤੋਂ ਮਹਿੰਗਾ ਉਹਦਾ ਕੀ ਰੇਟ ਹੈ? ਇਹ 50-55,000 ਦੇ ਨੇ। ਉਹ ਕਿਹੜਾ ਦੱਸੋ? 50-55 ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਸਭ ਰੇਟ ਆਹ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਖੜਾ ਹੈ। ਹਾਂ ਹਾਂ, ਇਹ ਖੜਾ ਹੈ। ਸਹੀ। ਬਕਾਇਆ ਉਹ ਲੈ ਪਰੇ ਖੜਾ ਹੈ, ਉਹ ਖੜਾ ਹੈ। ਤੇ ਇਹਦਾ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਕਿੰਨੇ ਫਾਈਨਲ 'ਚ ਦਵੋਗੇ ਇਹਨੂੰ? ਇਹ ਫਾਈਨਲ 45,000 ਦੇ ਦੇਣਾ। 45,000 ਦੇ ਥੱਲੇ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਣਾ? ਥੱਲੇ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ। ਇਹਦਾ ਜਿਹਾ ਕਿੰਨਾ ਵਜ਼ਨ ਇਹਦਾ ਗੋਸ਼ਤ ਦਾ? ਇਹਦਾ 60 ਕਿਲੋ ਵਜ਼ਨ ਹੈ। 60 ਕਿਲੋ ਗੋਸ਼ਤ ਹੈ? ਗੋਸ਼ਤ ਦਾ ਵਜ਼ਨ 60 ਕਿਲੋ ਹੈ ਜੀ। ਤੇ ਇਹਦਾ ਅਸਲ ਆ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਹੋਰ ਨਸਲ ਦੇ ਬੱਕਰੇ ਆਣ ਜਾਂ ਇਹੀ ਨੇ? ਔਰ ਇਹ ਹੈ ਫਿਲਹਾਲ ਉਹ ਦੇਸੀ ਬੱਕਰਿਆਂ ਨੂੰ ਵੇਖਦਾ। ਸਹੀ। ਦੇਸੀ ਬੱਕਰੇ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਰਹਿ ਗਿਆ ਦੇਸੀ ਬੱਕਰਾ ਕਿਹੜੀ ਨਸਲ ਦਾ? ਇਹ ਰਾਜਨਪੁਰ ਦੇ ਨੇ। ਔਰ ਰਾਜਨਪੁਰ ਦਾ ਨਸਲ ਹੈ? ਔਰ ਰਾਜਨਪੁਰ ਦੇ। ਤੇ ਉਹਦਾ ਕੀ ਪੇ ਮੰਗਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ? ਉਹ ਵੇਖੇ ਨੇ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਬੱਕਰੇ ਆਏ ਨੇ 45,000 ਨੂੰ ਵੇਖਿਆ। ਉਹਦਾ ਕਿੰਨਾ ਵਜ਼ਨ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਹੈ ਰਾਜਨਪੁਰ? ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਤਕਰੀਬਨ ਕੋਈ 70-75 ਕਿਲੋ ਵਜ਼ਨ ਹੈ। ਜ਼ਿੰਦਾ ਦਾ? ਜ਼ਿੰਦਾ ਦਾ। ਸਹੀ। ਤਾਂ ਗੋਸ਼ਤ ਦਾ ਵਜ਼ਨ ਕਿੰਨਾ ਹੋਏਗਾ? ਗੋਸ਼ਤ ਦਾ ਵਜ਼ਨ ਹੋਏਗਾ 45-40-45। ਇਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਆਪਣਾ ਸੈਟ ਮਾਈਂਡ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨੇ ਦਾ ਇਹਨੂੰ ਫਾਈਨਲ ਵੇਚਣਾ ਇਹਨੂੰ? ਇਹ ਫਾਈਨਲ ਅਸੀਂ ਵੇਚ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਇਹ ਵੇਚਦੇ ਨੇ ਇਹ 75,000 ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੇ। 75,000 ਦੀ ਜੋੜੀ ਵੇਚੀ? ਜੋੜੀ ਵੇਚੀ ਹੈ। ਤੇ ਆ ਵੇਖ ਕੇ ਦਿਨੇ ਆ? ਹਾਂ, ਉਹ ਵੇਖ ਕੇ ਦਿਨ 75,000 ਦੀ ਜੋੜੀ ਹੋਲੀ। ਹਾਂ, ਵੇਖ ਗਈ ਹੈ। ਸਹੀ ਹੈ। ਤੇ ਇਸ ਇਲਾਵਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਹੋਰ ਬੱਕਰੇ ਵੀ ਆਣਗੇ ਜਾਂ ਬਸ ਆਹੀ ਮਾਲ ਹੈ? ਨਹੀਂ, ਆਣਗੇ ਬੱਕਰੇ ਹੋਰ। ਸਹੀ ਹੈ। ਤੇ ਇਹ ਪੇਡੂ ਲੈ ਕੇ ਆਓਗੇ ਜਾਂ ਫਿਰ ਇਸ ਇਲਾਵਾ ਦੇਸੀ ਵੀ ਲੈ ਕੇ? ਬੱਕਰੇ ਵੀ ਲੈ ਕੇ ਆਵਾਂਗੇ, ਦੇਸੀ ਵੀ ਲੈ ਕੇ ਆਵਾਂਗੇ ਤੇ ਪੇਡੂ ਵੀ ਲੈ ਕੇ ਆਵਾਂਗੇ। ਸਹੀ। ਤੇ ਇਸ ਤੋਂ ਥੱਲੇ ਕੀਮਤ ਵਾਲੀ ਵੀ ਲੈ ਕੇ ਆਓਗੇ ਜਾਂ ਇਸ ਉੱਤੇ? ਥੱਲੇ ਕੀਮਤ ਫਾਈਨਲ ਕਮ ਤੋਂ ਕਮ 22,000-25,000 ਤੇ ਕੀਮਤ ਆ ਲੈਣ ਨੇ। 22-25 20 ਤੋਂ ਥੱਲੇ ਥੱਲੇ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਜਾਨਵਰ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ? 20 ਥੱਲੇ ਮਣੀਏ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਿਹਾ। ਹਾਂ, 20 ਤੋਂ ਥੱਲੇ ਤਾਂ ਮੰਡੀ ਤੋਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਿਹਾ। 20 ਵਾਲਾ ਵੀ ਛੋਟਾ ਸਾਰਾ ਪਾਰੂ ਮਿਲਦਾ ਹੈ। ਸਹੀ ਜੀ। ਚਲੋ, ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਆਪਣਾ ਕੀਮਤੀ ਟਾਈਮ ਦੇਣ ਵਾਸਤੇ। ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਯਾਰ। अभी जैसा कि हमने यहाँ पर वन बाई वन यहाँ पे पेडू का हमने रेट लिया, तो वो कुछ 37,000, 38,000 और 50,000। और उन भाई ने हमें यहाँ पर उनके वज़न के साथ भी अपडेट दिए कि उसका इतना वज़न है। और यहाँ पर अभी हम देख सकते हैं कि उस साइड में भी बकरे लगे हुए हैं, हम वहाँ पर भी चलते हैं और उनके भी रेट की मालूम लेते हैं कि वो यहाँ पर क्या डिमांड कर रहे हैं। अब हम यहाँ पर आए हैं भाई के पास और इनके पास आप देख सकते हैं कि देसी बकरे भी हैं और बेडू भी हैं। तो इनसे हम पूछते हैं कि ये कौन सी नस्ल के यहाँ पे बकरे लेके आए हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम भाई जी। की नाम है मेरे भाई? मोहम्मद रमजान। अच्छा रमजान भाई, केड़े शहर तो केड़े इलाके तो आए? सरगोध आए हैं। सरगोध तो की है, केड़ी नस्ल दे जानवर लेके आए? राजनपुरी है। राजनपुरी? जरा दस्यो साडे वेखण वाले भरावां नूं कि तुसीं इहनां दे की पैसे डिमांड करदे पे हो?
डिमांड 85-85 हज़ार का जानवर है। 85-85 हज़ार का केड़े वाला 85 हज़ार का ए तीन चार बैठे चिट्टे जानवर सही है मामा ये तो बीमार है घर ही है सही है देना तो ही 85 हज़ार का डिमांड करते पे हो तेनु तो ही कितने जो फाइनल सेल करोगे 10-12 ही घट करेंगे आई 70-75 जी हां ते कितने किलो का जानवर है वाला ए मन तो बाहर है जानवर मन तो उत्ते ही है मन तो ज्यादा कोई नहीं उत्ते ही जानवर नस्ल लावे चीना मखी है चीना मखी दे मंगते हो रेट का 55 हज़ार मंगने 45 का बेचना 45 तो थले नहीं तुसी इनू देना सही तो नाल लै कर नस्ल लवे नस्ल लै सिंधी है बकरा सिंधी तो यदा की मंगते पे तुसी इधर 65 हज़ार मंगने 55 हज़ार का बेचना 65 हज़ार 55 थले नहीं तुसी इनू देना तो यह कि वजन होना यदा यदा 35-36 किलो गोश्त है 35-36 किलो गोश्त है हाँ गोश्त सही लास्ट 55 तो ही इस थले तुम नहीं बारा खाने तो इस बाद जरा इस पास बकरा यदा की मंगते हो यदा 45 हज़ार यद 45 तो यह कड़ी नस्ल है ये भी चीना मक्खी है चीना मक्खी है यदा वजन किन्ना होगा तकरीबन 27-28 किलो गोश्त है मूह तो दुंद है इस अलावा इसको घट की मदद के जानवर ने जो 20-25 हज़ार का जानवर हो कोई नहीं है 20-25 हज़ार का कोई जानवर नहीं है तो भेडू च भी कोई नहीं है नहीं है तो भेडू तो तुम की रेट पर मंगते हो भेडू है छोटे हो मंगते हो रेट हूँ यही जी भेडू है तो है कि नस्ल की है एक कजले ने सही कजले तो यदा तुम की मंगते हो रेट यदा 55 हज़ार मंगने 55 हज़ार का कि वजन है वजन है तो 35 किलो होना 35 किलो गोश्त का वजन होना हाँ जी 55 मंगने 45-45 का बेचना 45-40 का इस थले नहीं तुम इनू देना नहीं सही तो जरा पिछले सारा सब तो ज्यादा छोटा जानवर है जरा कजला तकरीबन मुल तो बराबर ही है मुल के बराबर तकरीबन कोई किलो खंड का फर्क हो किलो खंड का फर्क होना हाँ जी सही वह भी तो ही देने 37-38 से बिल्कुल इतने इस टाइम कोई जानवर ऐसा नहीं है कि जरा 20-25 के दरमियान इतना नहीं है महंगाई ही बहुत ज्यादा है पिछले जानवर मंडिया तो नहीं इतने सस्ते मिलते अपने भले देने नहीं मंडिया तो खरीद कर होर भी जानवर तुम लिया नहीं लिया जानवर चिकनगे तो फिर अगर लियावे सही तो उम्मीद है कि इस थले रेंज वाले जानवर लै नहीं असं जानवर घाट वाले नहीं लिया घाट वाले नहीं लिया छोटे जानवर आते हैं मुलो घट आ फिर वो वजन भी घट आता बच्चे आते हैं फिर बंदे लै जाते हैं लेकिन जानवर कुरबानी लगन वाला वो असं लै गया क्योंकि कुरबानी तो ही लगना नहीं धोंदा होगा जी धोंदा होगा यह 6 महीने से भी लग जाता है बेडू दुम्बा भी लग जाता है भी लग उन की लगता कि ऐतकी मंडी से इस कीमत का जानवर आएगा 20-25 हज़ार की कीमत इन्नी रेंज कोई गरीब बंदा भी कुरबानी कर पाएगा तकरीबन को नहीं होना नहीं होना नहीं मुश्किल है 20-25 हज़ार कोई जानवर नहीं पिछा महंगाई ही बहुत ज्यादा है 25-30 का नहीं मिलता सही हो गया 25-30 का ऐतकी बहुत ही मुश्किल है जानवर मुश्किल है सही है बहुत मेहरबानी अपना टाइम देना कोई मसला नहीं है और अभी जैसा कि भाई ने हमें वन बाई वन सब जानवर के रेट बताए और अभी हमने उनसे तफसीलन जाना कोई भी ऐसा जानवर मंडी में मिलेगा इस बार 20-25 या 30 हज़ार के रेंज में तो भाई का यही कहना था कि इस बार बहुत ही मुश्किल है कि इस रेट पे यहाँ पर जानवर आए यहाँ पर तो उम्मीद करता हूँ कि आज की हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और मज़ीद ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल न्यूज़ पॉइंट को सब्सक्राइब कर दें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अल्लाह हाफिज़।